अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक होंगे। ये कॉमन सेंस का सवाल है और इसमें आपकी ज़हानत को भी चेक किया जाएगा। वो कौन सा परिंदा है जो जल भी जाए तो ज़िंदा रहता है? अगर आपको इसका आंसर पहले से आता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसका जवाब है जुगनू। अगर ये आपको छोटी सी वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। खुदा हाफिज़।